This program is for discussion purpose only. Business Plus TV or any of our anchor does not bear any responsibility or liability towards the content. Assalamu alaikum nazreen, main hoon aapka host Shiraz, Anwar with your very own show Live Wire. ناظرین اس سیگمنٹ میں ہم بات کریں گے اسٹاک مارکیٹ کے بارے میں. اسٹاک مارکیٹ آج اوپن ہو چکی ہے, چلتے ہیں اوپننگ بیل کی طرف. اسٹاک مارکیٹ پلس 23 سے اوپن ہوئی ہے, اور کل کی پوزیشن کی طرف, اسٹاک مارکیٹ کی کل کی پوزیشن کی طرف چلتے ہیں. جی پروڈیوسر صاحب, ہاں جی آپ سلائڈز لگائیں, میں بتا دوں. جی کیسی 100 انڈیکس جو ہے کلوز ہوئی تھی کل 43,829 پوائنٹس پر ود 88 پوائنٹس پازیٹیو. کیسی 30 انڈیکس کی اگر ہم بات کریں تو 22,000 پوائنٹس پر اس نے کلوز کیا ود 31 پوائنٹس پازیٹیو. اینڈ آل شیئر انڈیکس کی اگر ہم بات کریں تو 31,737 پوائنٹس پر اس نے کلوز کیا ود 71 پوائنٹس پازیٹیو. اگر ہم والیوم کی بات کریں ود رسپیکٹ ٹو ملین شیئرس, تو کیسی 30 انڈیکس میں 41 ملین شیئرس کی ٹریڈ رہی, KC 100 انڈیکس میں 44.8 ملین شیئرس کی ٹریڈ رہی, اینڈ آل شیئر انڈیکس میں 137 ملین شیئرس کی ٹریڈ رہی. اگر ہم ٹوٹل کمپنیز کی بات کریں تو ٹوٹل 352 کمپنیز رہیں, جس میں سے ایڈوانس کیا 161 کمپنیز نے, ڈکلائن کیا 173 کمپنیز نے, اینڈ ان چینج رہیں 18 کمپنیز. اف وی ٹاک اباؤٹ ٹاپ والیوم لیڈرز, دا فرسٹ کمپنی good volumes was Unity Foods Limited, which did 10.25 million shares. Uske baad Worldcon Telecom ne kiye 9.05 million shares, Agritech Limited ne kiye 8.15 million shares, Fauji Cement ne kiye 7.57 million shares, and Angro Polymer ne kiye 7.07 million shares. If we talk about top gainers with respect to their share price, Unilever Foods was the top, gained 160 rupees yesterday. رفان میز واز سیکنڈ, 144 روپیز گین کیے اس نے. بارہ پاکستان تھرڈ, 128 روپیز گین کیے. نسلے پاکستان نے فورتھ, 105 روپیز گین کیے. اینڈ خیبر ٹوبیکو 36 روپیز کے ساتھ لاسٹ رہا. اف وی ٹاک اباؤٹ ٹاپ لوزرس, تو یونائٹیڈ برانڈز نے 26 روپیز کے ساتھ ڈکلائن کیا. پاکستان انجینئرنگ نے 11.4 روپیز کے ساتھ ڈکلائن کیا. میکٹر انٹرنیشنل لمیٹڈ نے 9.5 روپیز کے ساتھ ڈکلائن کیا. سنوفی ایونٹس نے 9.2 روپیز کے ساتھ ڈکلائن کیا. اینڈ ہینو پاک موٹرز نے 8.69 روپیز کے ساتھ ڈکلائن کیا. وی ٹاک اباؤٹ ٹاپ 5 سیکٹرز ود رسپیکٹ ٹو دیئر ٹرن اوور, تو سب سے پہلا سیکٹر جس میں ٹرن اوور زیادہ رہا ہم نے دیکھا کیمیکل سیکٹر تھا, جس میں 27.9 ملین شیئرس کا ٹرن اوور رہا. اس کے بعد سیمنٹ سیکٹر تھا جس میں 17.199 ملین شیئرس کا ٹرن اوور رہا. اس کے بعد اگر ہم بات کریں ٹیکنالوجی اینڈ کمیونیکیشن رہا, جس میں 13.397 ملین شیئرس کا ٹرن اوور رہا. ونسپتی اینڈ الائڈ انڈسٹریز میں 10.224 ملین شیئرس کا ٹرن اوور رہا. اینڈ فوڈ اینڈ پرسنل کیئر پروڈکٹس میں 9.077 ملین شیئرس کا ٹرن اوور رہا. تو اوور آل مارکیٹ نے اچھا پرفارمنس دکھائی. زیادہ تر ڈکلائننگ رہا. کچھ جو تھا کمپنیز انہوں نے ڈکلائن دکھایا, کچھ کمپنیز نے ایڈوانس دکھایا. تو اوور آل ملا جلا رجحان ہی رہا, بٹ ایک پازیٹیو امپیکٹ جو پولیٹیکل نیوز کی وجہ سے آیا وہ تو اپنی جگہ تھا ہی, کیونکہ سینٹ کے الیکشن ہوئے اور اس میں ایک اچھی طرح سے جو تھا الیکشن ہوا, اور اس میں جو تھا ایک اکثریت سے ایک جماعت نے واش آؤٹ کر دیا باقی جماعتوں کو, تو ایک پولیٹیکل جو اسٹیبلٹی تھی وہ آئی سسٹم میں. اس کے علاوہ بھی اگر اکنامک اسٹیبلٹی کی بات کریں تو پاکستان میں تھوڑا سا انسٹیبلٹی ہے, کیونکہ آپ کا جو الیکشن آنے والے ہیں اس پہ تھوڑا سا خرچہ ہوتا ہے اور ساری پارٹیز اس کے لیے فنڈز اکٹھے کر رہی ہوتی ہیں. اس کے علاوہ آپ کا جو مین ریزن ہے وہ ریزن یہ ہے کہ لون کی ری پیمنٹ کی وجہ سے بھی مارکیٹ پہ تھوڑا سا پریشر آیا ہم دیکھ رہے ہیں. لون کی ری پیمنٹ ابھی گئی ہے اور پھر جون میں بھی دینی ہے اراؤنڈ 6 to 7 billion, تو وہ ساری جو پریشر بلڈ کر رہی ہیں مارکیٹ کے اوپر, اس کی وجہ سے تھوڑا سا اپ اینڈ ڈاؤن مارکیٹ چل رہی ہے. اب مارکیٹ کے بارے میں ڈسکس کریں گے ہم, ہمارے گیسٹ بھی ہوں گے شمیم فرپو صاحب جو کے چیئرمین ہیں فرپو گروپ کے, تھوڑی دیر میں وہ ہمیں جوائن کریں گے. ابھی تھوڑا سا ہم آپ کو اور بھی مارکیٹ کی پوزیشن کے بارے میں بتاتے ہیں کہ مارکیٹ
जैसा कि मैंने आपको बताया, इलेक्शन एंड लोन रीपेमेंट्स की वजह से जो प्रेशर बिल्टअप हो रहा है मार्केट के ऊपर, वो ही हम देख रहे हैं कि मार्केट को इतना गेन नहीं करने दे रहा, बट मार्केट नेगेटिव भी नहीं जा रही इतना. तो दैट मीन्स मार्केट में पोटेंशियल है, मार्केट में स्ट्रेंथ है. इट्स जस्ट द मैटर ऑफ फैक्ट कि व्हेन मार्केट विल रीगेन. और इसके अलावा अगर हम देखें तो अगर हम सेक्टर वाइज भी बात करें तो वही सेक्टर हमें नज़र आ रहे हैं जो कि परफॉर्मेंस दिखा रहे हैं. तो सीमेंट सेक्टर इज़ डूइंग वेरी गुड और आपका फूड सेक्टर भी इज़ डूइंग गुड. तो दोनों सेक्टर्स जो हैं बड़ा अच्छा परफॉर्मेंस दिखा रहे हैं. स्टील सेक्टर इटसेल्फ इज़ आल्सो डूइंग वेरी गुड. तो इसकी वजह से थोड़ा सा मार्केट जो है अप एंड डाउन चल रही है. और अगर हम बात करें इसके अलावा तो मैनी कंपनीज आर डूइंग गुड. यूनिलीवर फूड इज़ डूइंग गुड. इसने कल भी गेन दिखाया, 160 रुपीस का गेन दिखाया. तो दैट मीन्स मार्केट में पोटेंशियल है. और मार्केट के बारे में ही आपको और भी बताएंगे. हमारे साथ गेस्ट मौजूद हैं शमीम फिरपो साहब, हु इज़ अ चेयरमैन ऑफ फिरपो ग्रुप ऑफ कंपनीज. अस्सलाम वालेकुम सर. सर क्या हाल है आपके? अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह का. सर, इस सेगमेंट में हम थोड़ा सा शेयर मार्केट, स्टॉक मार्केट के बारे में डिस्कस करते हैं. तो आपकी क्या राय है जो कि प्रेशर बिल्ट हो रहा है मार्केट पे और किस वजह से प्रेशर बिल्टअप हो रहा है? दरअसल सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान में जैसा कि आपको मालूम है कि अनसर्टेनिटी बहुत है जी, और लोगों की प्रिडिक्शन जो होती हैं उसके अंदर यकीन कुछ ना कुछ यानी तब्दीली आ जाती है कि भाई समझता कुछ है और होता कुछ है. और ये स्टॉक मार्केट के ऊपर हमारे यहाँ बहुत बड़ा असरअंदाज होती हैं ये चीज़ें. बहरहाल स्टॉक मार्केट तो आपको भी मालूम है, दुनिया सब जानती है कि भाई ये प्रिडिक्शन पर चलती है. ज़रा सी कोई अफवाह सही आ गई तो कहीं से कहीं चला गया मामला, और फिर उसके बाद फिर करेक्शन लिया और फिर नीचे आई. तो ये अप एंड डाउन चलता रहता है, लेकिन मजमूई तौर पे कुछ पॉजिटिव ही आने के कहते अपना इशारे हैं. और मैं समझता हूँ कि आने वाले वक्तों में इंशाअल्लाह बेहतर होगा, अल्लाह ने चाहा बेहतर होगा. अच्छा सर, आप काफ़ी कंपनीज़ को होल्ड करते हैं, काफ़ी बिजनेस भी करते हैं, तो बिज़नेस की क्या सूरत हाल है? नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह मजमूई तौर पर तो बेहतर है. मेरा ख्याल है कि नाशुक्री नहीं करनी चाहिए किसी को भी, और जो हालात हैं वो आज के नहीं हैं, बहरहाल एक ज़माने से तसलसल के साथ चले आ रहे हैं. उसके अंदर पहले के मुकाबले में खासी बेहतरी है. अलबत्त मेन चीज़ है पॉलिसीज़ के ऊपर. अब फिर बजट की आमद आमद है, फिर वापस तजावीज़ मांगी जा रही हैं, फिर वापस तजावीज़ दी जा रही हैं. लेकिन उन तजावीज़ के ऊपर अगर अमल दरामद ना हो और उसको पढ़े बगैर रद्दी की टोकरी में डाल दिया जाए तो फिर उसके बड़े यानी क्या कहते हैं गलत नतज निकलते हैं. और मैं समझता हूँ कि इस मरतबा जैसा कि मुफ्ती इस्माइल साहब जो हैं उनके ऊपर ये ज़िम्मेदारी आयद हो रही है, और वो चूँकि बिज़नेस कम्युनिटी से ताल्लुक़ रखते हैं, वादे तो बहुत कर रहे हैं कि नहीं उसके अंदर बड़ी बेहतरी आएगी और हम उसके ऊपर सारे बिजनेसमैन से जो भी स्टेक होल्डर्स हैं उनसे बैठ के मशवरा करेंगे और उनके मशवरों की रोशनी में बजट तैयार करेंगे. लेकिन ये गालिबन लोगों का अतमाद मुतजल हो गया है कि अक्सर बेशतर ये बातें कही जाती हैं पर बात कहने की कुछ और होती है और करने की कुछ और होती है. आखिर में जब नतीजा सामने आता है, टेक्सटाइल सेक्टर में कह रहे थे बेनिफिट देंगे तो अभी बहुत वादे तो बहुत हैं लेकिन अमल दरामद नहीं है. असल में बात यह है कि जब हम उनके साथ बैठते हैं और उनको बताते हैं तो कायल भी होते हैं, उसे सही भी कहते हैं कि आपकी बात सही है बिल्कुल ही, लेकिन उसके बाद अमल दरामद नहीं होता उसके ऊपर. जब अमल दरामद नहीं होता तो फिर उसके बाद फिर वही दाग के तीन पात निकलते हैं कि लोग जितने डिसअपॉइंट हुए हुए होते हैं उससे ज़्यादा हो जाते हैं. सही कह रहे हैं सर. तो हमने यही देखा कि इकॉनमी में जो अभी एक सिचुएशन क्रिएट हो रही है, प्रेशर जो इकॉनमी पर भी आ रहा है, मार्केट पे तो आ ही रहा है, बट देखिए बहरहाल आपको मालूम है कि जिस तरह कर्जे सर के ऊपर चढ़े हुए हैं और जिस तरह से अब उनके यानी अदायगियों का वक्त आ रहा है और आपके पास इंतज़ाम कुछ नहीं है, आपका मुसलसल यानी क्या कहते हैं डेट में जा रहा है, चाहे वो एक्सपोर्ट हो और चाहे वो आपके रिजर्व हो, जो भी हैं वो मुसलसल यानी क्या कहते हैं डाउन डिक्लाइन पर जा रहे हैं. तो ये बड़ी तशवीशनाक बात है और इसके ऊपर जब तक हुकूमत गौर नहीं करेगी और साथ में स्टेक होल्डर्स के बैठ के कोई मजबूत पॉलिसियाँ नहीं बनाएगी उस वक्त तक कोई ऐसा खास उसके अंदर चेंज नहीं आएगा. सर, हम देख रहे हैं कि इम्पोर्ट्स जो हैं इंक्रीज होती जा रही हैं और एक्सपोर्ट्स कम होती जा रही हैं. इसका क्या रीज़न हो सकता है और क्या हम सजेशन? मेन वजह जो है उसकी वो है असल में कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस. बिल्कुल, कि जो यानी लागत आनी चाहिए जिनसे हमारा कंपटीशन है वहाँ के मुल्कों में अगर देखें तो यूटिलिटीज़ की प्राइस जो है वो हमसे आधी भी है, किसी में नहीं है बिल्कुल. मिसाल के तौर पे पानी हमारे यहाँ महंगा बिकता है, एक ही सूबे से दूसरे सूबे में पंजाब में अगर 50 रुपये तो यहाँ 276 रुपये है.
कराची में रेट उसका, तो आप अंदाज़ा लगाइए कितना बड़ा डिफरेंस सिर्फ सूबे टू सूबे में है। अच्छा, और जबकि बांग्लादेश में आप जाएँ तो पानी की कोई कीमत ही नहीं है, उनका वहाँ मुफ्त है बिल्कुल ही। तो ये तमाम चीज़ें जो हैं ये यानी ये फैक्टर है जिसके बिना के ऊपर आपकी एक्सपोर्ट जो है वो कम से कम, हम कहते हैं सब्सिडाइज ना करें, सब्सिडी हमें नहीं चाहिए, यूटिलिटीज़ के रेट कम करें, कम से कम ये है कि जो रीजन में हमारे ममालिक हैं जिनके साथ हमारा कंपटीशन है उनको आप यानी देखें और उसके मुताबिक किस मुताबिक आप यानी अपनी पॉलिसी मरतब करें, वो रेट आप एक्सपोर्टर्स को दें तो फिर यानी क्या कहते हैं इंशाल्लाह वल्लाज़ीज बेहतरी आ सकती है। ऐसा नहीं है कि हमारे पास मौके नहीं है, मौके बहुत हैं लेकिन उसको ऊपर अमल दरामद नहीं है, अमल दरामद नहीं हो पाता क्योंकि हमारी जो कॉस्ट है वो इतनी ज़्यादा हो जाती है, बहुत ज़्यादा हो जाती है जिसके बिना पर। अब वो कोई हमारे खाला के लड़के थोड़ी हैं कि वो हमसे लेंगे माल दूसरों से नहीं लेंगे, जो भी बेहतर रेट देगा उससे लेंगे वो, सही बात है। तो ये हम बार बार सुझाते हैं, बार बार बताते हैं लेकिन वो एक कान से सुनते हैं और दूसरे कान से उड़ा देते हैं, उसके ऊपर अमल दरामद नहीं होता। और लॉलीपॉप देते हैं कि जी हम आपको सब्सिडी देंगे, हम आपको ये देंगे, जिसमें अमल दरामद नहीं होता और हम उसमें खुश भी नहीं है सब्सिडी देने में। आपको मालूम है फिर वो जिनके हाथ लंबे होते हैं वही कागजों के एक्सपोर्ट करके और आपसे सब्सिडी ले लेते हैं, लेकिन जो जेन्युइन एक्सपोर्टर है वो बेचारा मारा जाता है, उसको कुछ भी नहीं मिलता। वो सर एक्सपोर्ट रिबेट लेके आए थे ये एक्सपेक्ट, तो आपको पता ही है कि रिबेट के नाम पे कोई, आपसे अर्ज कर रहा हूँ ना कि फिर उसके अंदर आप सब्सिडी का रेट दें या रिबेट कर दें लेकिन उसके ऊपर अमल दरामद जिस अंदाज में होता है जो मिली भगत के साथ फिर यानी उन लोगों को जो हक नहीं रखते जो सही मानों में एक्सपोर्टर नहीं है आप उनकी तरफ यानी क्या कहते हैं पलड़े में उनके वजन डाल देते हैं क्योंकि वो बहरहाल पहिए लगाते हैं, सारे मसले ये हैं। बिल्कुल, तो और जो जेन्युइन यानी एक्सपोर्टर है आप उसकी बात को सुनते भी हैं समझते भी हैं, अमल दरामद नहीं करते आप, अमल दरामद नहीं होता। तो अभी लास्टली हमने मंथ में देखा कि पेट्रोल की प्राइसेस भी गवर्नमेंट ने इंक्रीज कर दी, तो ये अब ये बुनियादी चीज़ है कि पेट्रोल पे अगर आप रेट बढ़ाएंगे तो खाली पेट्रोल पे नहीं बढ़े वो हर चीज़ के ऊपर ऑटोमेटिकली बढ़े। वो दूध वाला कहेगा जी मेरा जो वहाँ से आता है डेयरी से वो एक्सपोर्ट उसने ट्रांसपोर्ट बढ़ गई है मुझे महंगा पड़ रहा है, तो मुझे ये सारी चीज़ें फिर हमारे यहाँ एक रिवाज हो गया है कि आपकी बात को उस वक्त तक नहीं सुनेंगे जब तक आप सड़कों पे नहीं आएंगे। सड़कों पे आप आएँ तो कोई ना कोई बड़ा आके उनसे बात भी करेगा, मुजाकरात भी करेगा, फिर उसके बाद उसको मान भी लेगा, उससे पहले नहीं मानेंगे, उससे पहले नहीं सुनेंगे। तो ये एक हमारे यहाँ बड़ा गलत यानी रिवाज पड़ रहा है। सही कह रहे हैं, सही कह रहे हैं। इसके अलावा अगर हम देखें सर तो इकोनॉमी की जो सिचुएशन बिल्टअप हो रही है तो शॉर्ट टर्म में किस तरह रिजर्व्स बढ़ाए जा सकते हैं, क्या हुकूमत देखिए सबसे एवरीथिंग इज डूएबल, सब कुछ हो सकता है अगर नेक नियति हो आपके पास कि आपकी विल हो, आप नेक नियति के साथ वो काम करना चाहते हो। मुझे एक बात बताइए ना, पीआईए खसारे में जाती है, एयर ब्लू जो है वो बहुत ही कमा रही है, इत्तेफाक फाउंड्री बहुत कमा रही है, लेकिन यानी क्या कहते हैं पाकिस्तान स्टील मिल जो है वो खसारे में जा रही है, क्यों जा रही है? सवाल ये है कि इनके ऊपर नेक नियति का इजहार करें, अगर बिलफर्ज माल कोई उसको ओन करे, सही तरीके से उसको चलाए, उसके अंदर इस तरह से पॉलिटिकल इन्फ्लेशन ना हो, तो फिर आप देखिए कि भाई यानी क्या कहते हैं किस तरह से वही चीज़ें तरक्की कर पाती हैं। जब तक हम ओन नहीं करेंगे, सही कहा, चाहे वो मुल्क हो, चाहे वो सूबा हो, चाहे वो शहर हो, और अपनी जिम्मेदारी को महसूस नहीं करेंगे उस वक्त तक कुछ भी नहीं होगा। मैं आपको कहता रहूँगा, आप मुझे कहते रहेंगे, गाड़ी इसी तरह चलती रहेगी। मुझे अपने हिस्से का काम करना है, आपको अपने हिस्से का काम करना है, हम अपने हिस्से का काम नहीं कर रहे, एक दूसरे के मामलात में मुदाखलत कर रहे हैं। बिल्कुल सही कहा, ये तमाम चीज़ें जो है खराबी का बाइस बनी हुई हैं, वरना उन मुल्कों को देखें जो मुल्क हमारे बाद आज़ाद हुए हैं और किस तेज़ी के साथ उन्होंने तरक्की की है। चाइना खुदा गवाह है हमसे बहुत पीछे था, बिल्कुल बिल्कुल, कोरिया हमारे से पीछे था, सही कह रहे हैं, लेकिन उनके पास विल थी, उस विल के तहत वो आगे बढ़ गए, हम वहीं के वहीं बल्कि और पीछे की तरफ चले गए कि जो कुछ हमारे यहाँ 60 की दिहाई में जिस तरह से इंडस्ट्रियलाइज हुआ था, जिस तरह उसके ऊपर यानी हमें सहूलतें दी गई थी, दुनिया में आगे बढ़ने के मौके मिले थे, उनकी लगामें खींची गई, उनको पीछे कर दिया गया। तो वो मुख्तलिफ वजूहात हैं लेकिन वो हर आदमी अब जानता है क्योंकि इतना सब कुछ उसके ऊपर बोला गया है, इतना सब कुछ कहा गया है कि अब हमारे यहाँ तो बच्चा बच्चा मेरा ख्याल है हर बात से वाकिफ़ है। अच्छा सर, सिचुएशन ऐसी बन गई है, बिल्टअप हो गई है कि जून से पहले ही गवर्नमेंट को जो है $7 बिलियन की ज़रूरत है। मैं वही आपसे अर्ज कर रहा हूँ, इम्पोर्ट्स में भी चाहिए और जो कि रीपेमेंट्स, टैक्स रीपेमेंट्स भी करनी है उसी से। बिल्कुल सही है। अब उसके बाद क्या होगा, कुछ बॉन्ड बेचे जाएंगे, कुछ उल्टा सीधा यानी क्या कौम को और मजीद दलदल में, दलदल से निकाला नहीं जाएगा बल्कि मजीद दलदल में धंसा दिया जाएगा।
आप एडहॉक सिस्टम के ऊपर काम कर रहे हैं सारा, कि भाई मेरा टेन्योर, मेरा टाइम, मेरा वक्त इस तरह से लीपा पोती के साथ गुजर जाए। लॉन्ग टर्म पॉलिसीज आपके पास नहीं है कि लॉन्ग टर्म पॉलिसीज के ऊपर आप अमल करें, क्योंकि वो दुनिया को नज़र नहीं आया। मिसाल के तौर पे आप ग्रीन बस बना लेंगे, येलो बस बना लेंगे, ऑरेंज लाइन बना लेंगे, क्योंकि वो सड़क के ऊपर नज़र आ रहा है, लेकिन पानी की लाइन नहीं डालेंगे क्योंकि वो सड़क में छुप जाएगी, सड़क में छुप। तो कॉस्मेटिक काम करने हैं आपने सारे, ऐसे मनसूबे लाने हैं जिसके ऊपर लोग यानी वाह वाह करें आपकी, उनको नज़र आए। जो चीज़ें मख्फी हैं, जिनके ऊपर आपने बुनियादी तवज्जो देनी है, वो चीज़ें आप नहीं करते हैं। जैसा कि एजुकेशन हो गई, एजुकेशन पे हमारा फोकस ही नहीं है, है ही नहीं। हेल्थ के ऊपर हमारे क्या है जो यानी फोकस है उस पर, जो जो आपका परसेंटेज होनी चाहिए वो परसेंटेज तो आप नहीं दे रहे। हम लोग तो अपना आधे से ज़्यादा बजट जो है डिफेंस में लगाते थे, बाकी जो बजट बचता है वो जो है दूसरे कामों में। मैं वही अर्ज कर रहा हूँ, उसके अंदर भी प्रायोरिटीज सही नहीं है कि भाई किस चीज़ के ऊपर कितना लगाना चाहिए। तालीम आपकी बुनियादी, दूसरे ममालिक जो हमसे बहुत पीछे थे, जो हमारे यहाँ पढ़ने के लिए आते थे, वो आज 99.9% लिटरेसी में चले गए, और हमारे यहाँ जो पढ़ने के लिए आते थे अब वो पढ़ने के लिए खुद जाने जाने शुरू हो गए। सही बात, अब वो बाहर जाते हैं पढ़ने के लिए। ये बहुत बड़ा फ़र्क है, बहुत बड़ा चेंज है। तो हमारी पॉलिसीज का फुकदान है। ऑफ कोर्स सारा मैटर ही पॉलिसीज का है, वरना ये खत्ता तो जन्नत के टुकड़ों में से एक टुकड़ा है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने वो सब कुछ दिया हुआ है हमें, जिसकी दुनिया में ज़रूरत है, जिसके लिए लोग तरसते हैं। बहुत सारे ममालिक में हैं जहाँ पर यानी समंदर नहीं है, बहुत सारे ऐसे हैं जहाँ पहाड़ नहीं है, जहाँ पर चारों मौसम नहीं है, जहाँ पर फल फूल और वो, लेकिन वो उन्होंने रेगिस्तानों को ग्रीन कर लिया और हमने ग्रीन को याने क्या कहते हैं उजाड़ दिया। ये है सारा मसला। सही कह, सारा खेल नियतों का है। नियत अगर आपकी साफ है, आप कुछ करना चाहते हैं, आप कुछ देना चाहते हैं, डिलीवर करना चाहते हैं, आप कर सकते हैं, लेकिन सारा खेल नियत का है। तो सर जो सिचुएशन बनी है उसमें अगर हम देखें तो गवर्नमेंट ने जो है टैक्स के ऊपर जो है टैक्स नेट को बढ़ाने की वैसे कोशिश तो अच्छी की है, साल भी अच्छा टैक्स नेट का परसेंटेज बढ़ा। सर उसके अंदर भी मैं आपसे अर्ज करूं कि वो रफ्तार नहीं है जिस रफ्तार से होना चाहिए। आपकी एक टिप के ऊपर सारी चीज मौजूद है। आजकल कोई भी चीज़ बगैर शनाख्ती कार्ड के नहीं होती। आप शनाख्ती कार्ड दे पे कस नंबर डालें तो आपके सामने सारा उसका स्टेटस आ जाएगा। दे, दे। कितने बच्चे बाहर पढ़ रहे हैं, कितने यानी क्या कहते हैं उसके मकान आते हैं, कितनी उसकी गाड़ियां हैं, कितनी मरतबा वो ट्रैवल कर रहा है, ये सारी उसकी लेविश स्टाइल आपके सामने आ जाएगा। लेकिन उसके बावजूद टैक्स नेट में नहीं है तो क्यों नहीं है भाई? सही कह रहे हैं, सही कह रहे हैं सर। हम इस पर डिस्कशन करते हैं नाजरीन, छोटी सी ब्रेक लेंगे, फिर ब्रेक के बाद दोबारा आपको ज्वाइन करेंगे।